अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं एक और कंस्ट्रक्शन अपडेट क्लॉक टावर बाय एवरग्रीन की। ये कंक्रीट पोरिंग हो रही है ग्राउंड फ्लोर की स्लैब के। अल्हम्दुलिल्लाह हम 3 स्टेजेस कंप्लीट कर चुके हैं। तीसरे फ्लोर की कंक्रीट हो रही है और ये अब ग्राउंड लेवल बनता है। क्लॉक टावर सिचुएटेड है जी श्रीनगर हाईवे पे, बिल्कुल पीएसओ का पंप आता है जब आप इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं। उसकी बैक साइड पे स्टूडियो 1 बेड और 2 बेड के अपार्टमेंट बुक कराने के लिए आज ही रब्ता करें इंतहाई मुनासिब रेट पे। 10% बुकिंग, 20% कन्फर्मेशन और 3 साल का इंस्टॉलमेंट प्लान। क्लॉक टावर बाय एवरग्रीन। थैंक यू।